ये आपके सामने ये बाइक है सुपर स्प्लेंडर, जो इसका इंजन का समस्या है। तो इसका हम लोग पूरा इंजन डाउन करेंगे और इसका स्मोक का प्रॉब्लम है और इंजन में काफ़ी साउंड भी है और ये स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। ये है बाइक सुपर स्प्लेंडर। इसका ये इंजन अभी हम लोग खोलने वाले हैं, तो खोल लेते हैं। उसके बाद फिर से ये हमारी सुपर स्प्लेंडर बाइक जो खुल चुकी है। देखिए इसका इंजन डाउन हो चुका है और इसका जो मेन कारण है इंजन खोलने का, तो आपको बता देते हैं। इसका देखिए ये है क्लच हाफ बोलते हैं और बहुत सारे शहरों में इसका अलग अलग नाम होगा। ये देखिए ये इस तरह खा चुका है। ये खाने का एक कारण है, अगर जैसे कि इंजन ऑयल गंदा हो जाता है उसके कारण से भी खाता है, ठीक है। और ये ख़राब हो चुका है पूरी तरह। और देखिए इसका क्लच प्लेट ये भी पूरी तरह ख़राब हो चुका है। और इसका मेन जो उद्देश्य था इसका इंजन खोलने का, तो ये है इसका ये सिलेंडर किट, जो कि काफ़ी स्मोक कर रहा था। इसका ये पिस्टन, ये जो इसका बाइक का ओनर है उन्होंने शायद इसका ओरिजिनल सामान नहीं लगाने का कारण ये ख़त्म हो गया है। और इसका बहुत सारे सामान ख़राब हो चुका है। ये सारा ही सामान ख़राब हो चुका है। टाइमिंग चेन, बेल्ट, रॉकर, बेयरिंग, कैमशैफ्ट, ये सारा इसमें नया डाला जाएगा। तो ये है अभी इंजन का कंडीशन। देखिए अभी हम इसको सफाई करने के लिए केरोसिन लाए हैं और ये केरोसिन लाने के बाद इसको सफाई करने के बाद इसमें नया पार्ट डाला जाएगा। ये सारा डाला जाएगा। ये प्रेशर प्लेट, क्लच प्लेट, हाफ पिस्टन, ब्लॉक पिस्टन, चेन, टाइमिंग चेन, टेंशन नट, ये सब नया डाला जाएगा। तो मिलते हैं इस वीडियो का दूसरे पार्ट में। तो अभी चालू करते हैं सफाई, ठीक है दोस्तों। इसका क्रैंक हो गया।